हेलो गाइस, तो हम लोग आ चुके हैं एक नई वीडियो लेके। तो गाइस आज की वीडियो होने वाली है बहुत ही मजेदार, क्योंकि आज हम लोग फिर से लेके आ चुके हैं पीसी कंटेंट सीरीज में एक नई वीडियो। तो गाइस अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे फ्यूचर में कोई भी वीडियो हम लोग अपलोड करें तो आपको मिल जाए इंस्टेंट नोटिफिकेशन। तो साथ ही गाइस हम लोग शुरू करते हैं ये वीडियो और आपको बताते हैं आज का जो हम लोग का प्राइस सेगमेंट है वो कितना है। तो आज का जो प्राइस सेगमेंट है 75,000 है, बट यहाँ पे फुल सेटअप है। यहाँ पे माउस, कीबोर्ड, मॉनिटर, सीपीयू सब कुछ यहाँ पे आपको मैं प्रोवाइड कराऊंगा। एंड गाइस जो भी आप खरीदना चाहते हैं, सिंगल क्लिक पे डिस्क्रिप्शन में लिंक है अमेजोन के, आप वहां से खरीद सकते हैं, जिससे हमारे चैनल को भी सपोर्ट हो जाएगा एंड आपको भी सिंगल क्लिक में हर चीज मिल जाएगी। तो गाइस जो आज की वीडियो है, जो मतलब जो बिल्ड है हम लोग का, वो बहुत ही अच्छा होने वाला है, क्योंकि गाइस यहाँ पे आप 4K एडिटिंग कर सकते हैं, एडोब प्रीमियर प्रो एंड लाइट रूम, सोनी वेगस जैसे बड़े बड़े सॉफ्टवेयर चला सकते हैं, वो भी स्मूथली। एंड साथ ही आप GTA 5, पबजी, कोई भी गेमिंग आप करना चाहते हैं, पबजी पीसी टाइप गेम, तो आराम से कर सकते हैं, कोई भी आपको फ्लक्चुएशंस नहीं देखने को मिलेगा। तो गाइस जल्दी से वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले हम लोग का जो एम लाइक है वीडियो का, वो है 50 लाइक्स का, वो जल्दी से कंप्लीट करा दीजिएगा। और हाँ गाइस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी एंड आपको किस रेंज तक का पीसी बिल्ड चाहिए, या आपको लैपटॉप, मोबाइल कुछ भी चाहिए, आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। तो गाइस जल्दी से हम लोग शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले बात करते हैं प्रोसेसर की। तो यहाँ पे हम लोग लगा रहे हैं AMD Ryzen 5 3600X। तो गाइज यहाँ पे बहुत ही ये अच्छा सॉफ्ट जो प्रोसेसर है, इसे हम लोग इसलिए ले रहे हैं Ryzen 7 छोड़ के, क्योंकि ये 7nm की फैब्रिकेशन टेक्नोलॉजी पे बिल्ड है। एंड गाइज साथ ही में यहाँ पे जो हम लोग को कैश मेमोरी देखने को मिल जाती है, वो मिल जाती है 36 MB की। तो गाइज इसके लिए इसलिए हम लोग इसके साथ जा रहे हैं। तो गाइज यहाँ पे हम लोग अगर कोर्स की बात करें तो 6 कोर 12 थ्रेड मिलते हैं। बेस क्लॉक की बात करें तो 3.8 गीगाहर्ट्ज का बेस क्लॉक है। साथ ही अगर आप इसे मैक्स बूस्ट क्लॉक करना चाहते हैं तो 4.4 गीगाहर्ट्ज तक मैक्स बूस्ट कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पे अगर हम लोग L3 कैश की बात करें तो यहाँ पे 32 MB L3 कैश मिल जाती है। साथ ही यहाँ पे L1 कैश की बात करें तो 384 KB की कैश मेमोरी मिल जाती है। L2 कैश की बात करें तो हम लोग को 3 MB की कैश मेमोरी मिल जाती है। गाइज ये बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है, मिड रेंज प्रोसेसर है। एंड गाइज अगर हम लोग इसके प्राइस की बात करते हैं तो यहाँ जो प्राइस है वो 18,269 रुपीज है। साथ ही गाइज यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं कि यहाँ पे हम लोग कौन से मदरबोर्ड लगाएं, तो यहाँ पे हम लोग लगा रहे हैं Asus TUF Gaming B550M प्लस वाईफाई। ये मदरबोर्ड है, यहाँ पे आपको एक्सटर्नल वाईफाई का डोंगल नहीं लगाना है। तो गाइज ये भी बहुत ही अच्छी बात है। ये आपको मिल जाती है 16,389 रुपीज में। गाइज यहाँ पे 2M.2 का स्लॉट मिल जाता है, USB 3.2 का सपोर्ट मिल जाता है, और सिंक RGB सपोर्ट यहाँ पे आपको मिल जाता है। तो गाइज DDR4 आपको मिल जाता है, कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं होने वाली है। एंड गाइज 4 रैम स्लॉट मिल जाता है, जिससे आप फ्यूचर में अपग्रेड करना चाहें तो आराम से इसे भी अपग्रेड कर सकते हैं। गाइज इसका जो प्राइस है 16,389 रुपीज है। सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, अगर आप कुछ भी परचेज करना चाहते हैं वहां से परचेज कर सकते हैं। तो गाइज साथ ही यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पे जो पावर सप्लाई है, तो वहां पे हम लोग लगा रहे हैं कॉर्सर की CV650 CV सीरीज की 80 प्लस ब्रॉन्ज सर्टिफाइड यहाँ पे जो हम लोग की पावर सप्लाई है वो यूज कर रहे हैं। गाइज ये बहुत ही अच्छी है, यहाँ पे आपको 2 ईयर का वारंटी कार्ड मिल जाता है। एंड गाइज इसका जो प्राइस है वो 5,101 रुपीज है। गाइज यहाँ पे आप 650 वॉट की पावर सप्लाई लगाइएगा तो आपका जो सिस्टम है बहुत ही अच्छा चलेगा, कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। साथ ही गाइज यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं GPU की, जो ग्राफिक प्रोसेसिंग यूनिट है, तो यहाँ पे हम लोग लगा रहे हैं Asus का Cerberus G4 GTX 1050 Ti 4GB OC एडिशन GDDR5 पे बेस्ड है, गेमिंग ग्राफिक कार्ड है। गाइस बहुत ही अच्छी यहाँ पे परफॉर्मेंस इसकी होने वाली है, जो आप हैवी गेम्स खेलेंगे बहुत ही ज़्यादा मदद करेगा इसको रन करने में। कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं आने वाली, फ्लक्चुएशंस आपको नहीं देखने को मिलेगी। गाइस इसका जो प्राइस है 14,599 है। गाइस यहाँ पे RX 550 ये सब भी अच्छे ग्राफिक कार्ड हैं, बट इनका प्राइस 23 के अबव हो चुका है इस टाइम। जो GPUs के प्राइस हैं बहुत ही हाई हो चुके हैं। अगर आप लोग लेने जा रहे हैं तो एक बार
फ्लिपकार्ट एंड अमेजोन दोनों पे चेक कर लीजिएगा। साथ ही आप अपनी लोकल मार्केट में चेक कर लीजिएगा, अगर आपको वहाँ सस्ता मिल रहा है तो आप वहाँ से ले लीजिएगा। एंड गाइस साथ यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं रैम की, तो यहाँ पे लगा रहे हैं XPG की DDR4 D60G RGB। यहाँ पे 8GB की 2 स्टिक लगा रहे हैं, 16GB रैम यहाँ पे हम लोग यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पे हम लोग 3200 मेगाहर्ट्ज की रैम यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे हम लोग जो प्रोसेसर है वो 3200 मेगाहर्ट्ज की रैम को सपोर्ट करता है, जिससे जो हम लोग की ऐप ओपनिंग टाइम है एंड सब कुछ जो है बहुत ही आसानी से स्मूथ एंड फास्ट वर्क करने लगेगा। गाइस यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं जो मॉनिटर हम लोग यूज़ कर रहे हैं वो है Acer Nitro 23.8 इंच का फुल HD जो हम लोग का ये IPS पैनल है। एंड गाइस यहाँ पे 1920x1080 का जो पैनल है हम लोग का यहाँ पे, एंड साथ ही आपको 0.5 मिलीसेकंड का रिस्पॉन्स टाइम देखने को मिल जाता है। साथ ही गाइस यहाँ पे 165 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगा। गाइस TN जो पैनल होते हैं हम लोग के मॉनिटर में वो अपना लीजिएगा। आप जब भी लीजिएगा अपना मॉनिटर वो हमेशा ध्यान रखिएगा IPS पैनल हो, जिससे आपकी जो गेमिंग की रिफ्रेश रेट है एंड सब कुछ है एंड स्मूथनेस है बहुत ही अच्छी निकल के आएगी। एंड गाइस यहाँ पे साथ ही AMD Radeon FreeSync टेक्नोलॉजी मिल जाती है, 2 HDMI पोर्ट मिल जाता है, 1 डिस्प्ले पोर्ट मिल जाता है। साथ ही गाइस अगर इसके प्राइस की बात करें तो 13,690 रुपीज़ मिल जाता है। साथ ही यहाँ पे हम लोग कीबोर्ड एंड माउस का कॉम्बो यूज़ कर रहे हैं, वो है जेब्रॉनिक्स जेब ट्रांसफॉर्मर गेमिंग कीबोर्ड है। एंड गाइज माउस का कॉम्बो यहाँ पे USB ब्रेडेड केबल मिल जाती है। साथ ही गाइज यहाँ पे अगर हम लोग प्राइस की बात करें तो यहाँ पे गाइज RGB तो मिल ही जाती है हम लोग को, एंड गाइज प्राइस जो है 1,299 रुपीज़ है। तो गाइज और साथ में अगर आप लोग यहाँ पे NVMe SSD लगाना चाहते हैं तो गाइज यहाँ पे मैं 500GB की एक NVMe SSD रिकमेंड करता हूँ, वो आप लोग लगा लीजिएगा क्रूसियल की, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगर गाइज मैं रिकमेंड करूँगा कि आप ज़्यादा हार्डकोर मतलब प्रोफेशनल चीज़ें नहीं करते हैं तो आप 500GB SSD लगा लीजिएगा एंड 1 TB या 500GB का एक आप हार्ड डिस्क लगा लीजिएगा, जिससे आपका जो ऐप ओपनिंग टाइम है और विंडो बूटिंग टाइम है सब कुछ फास्ट हो जाएगा एंड आप स्टोरेज भी अच्छा खासा कर सकते हैं। अगर आपके पास बजट की थोड़ी दिक्कत नहीं है तो आप लगा सकते हैं 1 TB की SSD लगा लीजिएगा, जिससे और भी बढ़िया स्टोरेज एंड जो वर्क होगा वो सब कुछ हो जाएगा। एंड जो हम लोग कैबिनेट हैं वो 5-6 कैबिनेट हम लोग डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करा दिए हैं, जिससे आप जो भी लेना चाहेगा अपनी पसंद का वो ले लीजिएगा। आपको सारे RGB एंड RGB स्ट्रिप वाले बढ़िया सारे कैबिनेट हैं डिस्क्रिप्शन में। एंड गाइस साथ ही आपको ये वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा एंड कमेंट करके बताइएगा आपको कितने प्राइस तक का बिल चाहिए, वो हम लोग वीडियो जल्दी से प्रोवाइड कराएंगे। तो गाइस थैंक यू एंड जय हिंद जय भारत।